नमस्ते दोस्तों। मैं आपको आज 13,000 रुपये में गेमिंग पीसी बिल्ड करने जा रहा हूँ। मैंने अभी वो अहमदाबाद में जाके यहाँ से बिल्ड किया था। ठीक है, तो ये पूरा सेट 13,000 रुपये का है। AMD का A8 प्रोसेसर है, 2 GB का NVIDIA ग्राफिक्स है और 8 GB रैम है, 1 TB हार्ड डिस्क है। और ये 15 इंच का मोनिडी है, सन ग्लो करके, चाइना कंपनी का है। और ये कीबोर्ड और ये माउस, और इसके साथ में ये जो USB पोर्ट आता है, तो हमारे लिए बजट गेमिंग जैसे लोगों के लिए अच्छा है। तो मैं इसको स्टार्ट करता हूँ, चलो। और ये बिल्कुल नई कंडीशन है, स्क्रैचेस वैसेस कुछ भी नहीं है इस पर। मेरा अभी टेबल आने वाला है, मैंने ऑर्डर कर दिया है। 1,200 रुपये में टेबल आने वाला है, इसलिए मुझे इससे काम चलाना पड़ रहा है। तो दोस्तों, आपने देखा, अब मैं GTA 5 और PUBG जैसी गेमों को मैं इसमें चलाने वाला हूँ। आप लोग देखने के लिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और लाइक करें, और मुझे कमेंट में बताएं कि मैं वो वीडियो बनाऊँ या ना बनाऊँ। ठीक है, गुड बाय।